अमरावती जिले की सबसे बड़ी अवर्ग नगर पालिका के तास से महज सुशोभित और एक जमाने की राजधानी के नाम से मशहूर अचलपुर नगर पालिका के दोनों शहर अचलपुर परतवाड़ा आज अपने रहनुमाओं की दोगली स्वार्थ सिद्धि के चलते परत दर परत शहर की नब्स को खोखली करते चले जाने का आरोप आमजनों द्वारा लगाया जा रहा है फिलहाल अचलपुर नगर पालिका क्षेत्र की कीमती सरकारी जमीनों पर किसी को निजी अधिकार देने की बात पर शहर भर में हंगामा मचा हुआ है परदवाड़ा के एल चौक से उप विभागीय अधिकारी कार्यालय के बीच नगर पालिका के कल्याण मंडपम के पास वाली लाखों करोड़ों रुपए की पैंसठ हजार स्क्वेयर फुट जमीन पर किसी व्यक्ति द्वारा सामाजिक उपक्रम के नाम पर जमीन कब्जाने की कोशिश किए जाने की बात प्रकाश में आई है जिसके बाद अचलपुर नगर पालिका शासन प्रशासन पर आरोप प्रत्यारोप का दौर चल पड़ा है यहाँ लाख नहीं हजार टके का सवाल यह पैदा होता है कि क्या जनता द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधि सहित सरकारी मुलाजिमों को इस तरह का अनैतिक कृत्य करने का अधिकार है या फिर आखिर किसने इन लोगों को ये अधिकार दे दिया है कि ये लोग जब चाहे जैसा चाहे अपने अधिकारों का गैर इस्तेमाल कर सकते हैं इस जमीन पर लोखंडी एंगल गाड़कर तार की फेंसिंग किए जाने के बाद स्थानीय आदिवासी पर्यावरण संगठन अध्यक्ष योगेश खानजोड़े सहित सुरेश प्रजापति संजय डोंगरे राजेंद्र मुंडे पैरेलाल प्रजापति के ध्यान में आते ही उन्होंने इस संदर्भ में सीधे मुख्य अधिकारी राजेंद्र फातले से इस बात की शिकायत की चार से पाँच बार फोन पर बातचीत के बावजूद भी जब कोई कदम नहीं उठाए गए तो इन लोगों ने इस बात की जानकारी स्थानीय उप विभागीय अधिकारी संदीप कुमार अपार सहित जिलाधीश को दी तब अचलपुर के उप विभागीय अधिकारी संदीप कुमार अपार ने फौरन एक्शन लेते हुए उस जगह अवैध रूप से कब्जा करने वाले पर कायदे अनुरूप कार्रवाई किए जाने का बोर्ड लगा दिया है अब ये देखना दिलचस्प होगा कि इस जंग में नगर पालिका प्रशासन का दृष्टिगोचर होता स्वार्थी रवैया जीतता है या फिर आदिवासी संगठन द्वारा की गई मांग मामले को लेकर शहर के नागरिकों सहित कानूनी मसलों के जानकारों की नज़र अब इस मामले पर टिक गई है सोशल मीडिया पर भी विषय को लेकर तल्ख प्रतियोगिताओं का दौर जारी है वही एक बार आदिवासी पर्यावरण द्वारा इस मामले में उठाए गए कदम को अलग भी रख दिया जाए तो शहर की कोई भी सरकारी जमीन को ऐसे ही किसी सामाजिक उपक्रम के नाम आरोप आवंटित नहीं किया जा सकता जब तक उसमें परिपूर्ण रूप से उस क्षेत्र के नागरिकों का हित सुविधा उपयोग निहित न हो फिर इतनी बड़ी कीमती जमीन को कैसे किसी व्यक्ति अथवा संस्था को आवंटित किए जाने की प्रक्रिया शुरू की गई। इस बात को लेकर शहर भर में चर्चाएं जारी है वैसे भी अचलपुर नगर पालिका में कब कहा और कैसे फैसले हो जाए कहा नहीं जा सकता क्योंकि यहाँ जनता के हितों के कामों की बजाय के कामों को ज्यादा तवज्जो देने के आरोप भी विगत दिनों लगते रहे हैं। खैर इस मामले को लेकर उच्च स्तरीय जाँच होने की मांग की गयी है जाँच के बाद ही इस विषय की सच्चाई सहित मामले का फैसला सुनिश्चित हो पाएगा हमें आदिवासी परिवहन सामाजिक संगठन के समस्त पदाधिकारी आज अचलपुर नगर परिषद मध्य होना अतिक्रमण शासकीय जागे करना कब्जा बदल दो मानते है आणि हे जनहितार्थ एक असा प्रयास आहे का कल्याण मंडपांच्या बाजूची जवळजवळ पासष्ट हजार स्क्वेअर फीट म्हणजे पौन एकरच्या आसपास जागा काही संगणमताने एक तोळी नगर मिळून काबीज करायचा प्रयत्न करत आहे तर त्यासाठी माननीय एच डी एम यांना आणि माननीय जिल्हाधिकारी यांना आदिवासी पर्यावरणाकडून मागणी करण्यात आली आहे का सदर जे पट्टा आहे तो हरित पट्टा आहे ग्रीन बेल्ट आहे फक्ता उप... फक्ता जेने करून जाग... उपन करून, त्या ठिकाणी फक्त वृक्षरोप नदी काठ असल्या कारणानं त्या ठिकाणी फक्त वृक्षरोपणच करण्यात यावे जेणेकरून ती जागा शासकीय जागा वाचविलाही जाईल आणि वृक्षरोपण करून ऑक्सिजन तर प्रोव्हाइड होणारच आहे पण उद्या चालून कुठंतरी कोल्हापूर सांगलीसारखी पूरस्थिती आपल्या शहरात निर्माण झाली तर त्या वृक्षाच्या तिथं कुठंतरी आड बसणार आहे तर त्यासाठी आम्ही समस्त पदाधिकारी आदिवासी पर्यावरणांचे जिल्हाधिकारी मॅडम विभागीय आयुक्त नगर परिषद ए डी एम कार्यालय सगळ्या कटेरी निवेदन दिलेलं आहे हे शहरातले इतकेही शासकीय जागा आहे ज्या काहीतरी एक टीम एक टोळी हडप करण्याच्या मागं लागलेली आहे त्यावर अंकुश ठेवून त्या टोळीवर कुठेतरी ॲक्शन घेऊन तत्पर ह्या जागा वाचून बांबू गार्डन निर्मितीसाठी किंवा उद्यान निर्मितीसाठी त्या जा जागा राखीव करण्यात यावा धन्यवाद आज परतवाड्यामध्ये जे भूखंड एक लाखचं भूखंड जे हडपण्याचं षडयंत्र चालू आहे त्या पाठीमाग कोणती यंत्रणा लागलेली आहे याची सविस्तर चौकशी होण्यात आवी आणि आम्ही लोक या भूखंडच्या बाबतीत एकच म्हणणं आहे माझं की बा जनतेला किंवा शासकीय प्रशासनाला की ब तुम्ही हा भूखंड स्वार्थी आणि एक न देता तुम्ही आवंटित करायचं असला तर करा पण हे असल्या अचलपूर परतवाड्यामध्ये एवढं सुशिक्षित बेरोजगार असताना आणि सध्या फिनले मिली बंद असताना लोक मुलं तरुण रोजगार जे खाली बसलेले त्यांच्या रोजगार उपलब्ध करून देण्यासाठी ती जागा त्यांना आवंटित केली तर हे अति योग्य राहील आणि तसे हा नदीकाठचा भाग असल्यामुळं हा भाग हा फक्त वृक्षारोपणासाठीच ला देण्यात यावा अशी माझी शासनाला कळकळीची विनंती आहे आणि यावर जे भूकंडमाफिया माफिया जे स्वताचा विचार करून हडपण्याचा प्रयत्न करते याची सविस्तर चौकशी करण्यात यावी आणि जनतेला याचे प्रत्युत्तर देण्यात यावे जयकुमार गिया पंकज साबू विदर्भ न्यूज अचलपूर